क्या हुआ? ये हाथ को क्या हो गया तेरे? उस हाथ में क्या हुआ? दिखाओ अपने हाथ को, क्या हो गया इसमें? चोट लगी है? लड़ाई की है किसी के साथ? तूने लड़ाई की थी किसी के साथ? तो ये मेरे बाबू के हाथ को देखो क्या हुआ है, ये बहुत गुदगुदी, इसने मेरे साथ फ्रेंडशिप कर लिया ना। हाँ, मेरी बेटी कहाँ से गुगड़ू पुगड़ू हो जाती है, इतनी क्यूट सी कैसे हो जाती है, कैसे हो जाती है ये गुगलू पुगलू।